हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आपके भी वीवो फ़ोन में किसी से कॉल पे बात कर रहे हैं तो सामने वाले की आवाज़ ही नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करेंगे अपने वीवो के फ़ोन से। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने वीवो की फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से ओपन होके आएगा। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेल ऑल ऐप देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे ना फ्रेंड्स, आपके फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल डाउनलोड होंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको, आप जिससे कॉल करते हैं, कॉल डायलर को यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपना कॉल डायलर यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ, आप भी ऐसे ढूंढ लीजिएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा कॉल डायलर यहाँ पे है, इसको आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन आएगा राइट साइड में। इस पर आपको क्लिक करके देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैचेस का, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसी स्टोरेज एंड कैचेस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर कैचेस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा मिल सकता है आपको। तो मेरे में क्लियर स्टोरेज है, तो इस पर आप क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके इतना करने से फ्रेंड्स, आपके वीवो के फ़ोन से कोई भी कॉल हिस्ट्री या फिर कॉल या फिर नंबर कोई डिलीट नहीं होगा। इतना काम कर लीजिएगा। उसका फ्रेंड्स एक काम लास्ट करिएगा, आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखिएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीस्टार्ट या फिर रीबूट का, तो आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, आपके वीवो के फ़ोन से वो प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।